अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी मैम ने ऐसे फरमाइश की जैसे मेरा कोई इम्तिहान हो। कहती हैं जवेद भाई शादियों वाला कस्टर्ड खाना है, अगर आपने बना लिया तो आपको इनाम मिले। मैंने भी दिल में कहा मैम आप शादियों वाले कस्टर्ड की बात करती हैं, मैं इतना वीआईपी बनाऊंगा कि लोग शादियों को छोड़कर मेरे घर का रास्ता पूछेंगे। तो बस फिर मैं किचन में गया और तैयार किया सुपर क्रीमी फ्रूट से भरा कस्टर्ड। इसका टेक्सचर देखकर अच्छे अच्छों की नीयत फिसल गई। अगर आप भी ये शानदार कस्टर्ड खाना चाहते हैं तो यूट्यूब चैनल विजिट करें।